तांजनियावाला से हमारे ब्यूरो चीफ डॉक्टर मोहम्मद ज़करिया की रिपोर्ट के मुताबिक मानसून बारिशों के पानी की निकासी के इकदाम के हवाले से तांजनियावाला इंतजामिया की जानिब से हिफाजती इकदाम जारी हैं। असिस्टेंट कमिश्नर अस्का सहर की जानिब से मानसून बारिशों के पानी की निकासी के इकदाम के हवाले से उन्होंने कहा कि उनकी तरफ से हिफाजती इकदाम जारी हैं। उन्होंने कहा मुख्तलिफ मकामात पर निकासी आप का मुआयना कर चुके, डिस्पोजल स्टेशन को फुल कैपेसिटी पर चलाने की हिदायत भी दी हैं। नशेबी इलाका जात का विजिट कर लिया। उन्होंने सीओ म्यूनसिपल कमेटी अरशद गफूर और FWMC की टीमों को तमाम शाहराहों और अंदरून शहर में गलियों का मुकम्मल क्लियर रखने की हिदायत की हैं।